तो तुम भी अपने वीडियोस को एंगेजिंग अट्रैक्टिव बनने के लिए साउंड इफेक्ट का यूज़ करते हो, तो मैं तुम्हें देने वाला ये वाली वेबसाइट जिस पे तुम्हें ढेर सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, जिसका यूज़ करके तुम अपने वीडियो को एंगेजिंग अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो तुम्हें इस वाले वेबसाइट पे आ जाने आने के बाद तुम्हें जो भी अपना साउंड इफेक्ट चाहिए वो तुम सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हो। और अगर तुम्हें नहीं पता कि इसको डाउनलोड कैसे करते हैं, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें जिस भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर रहा है तुम्हें उसमें इजीली टैप कर देना, और टैप करने के बाद तुम्हें ऑप्शन मिल जाएंगे डाउनलोड MP5। तो तुम्हें सिंपली डाउनलोड करना है, तो तुम्हें डाउनलोड का ऑप्शन को टैप करके डाउनलोड कर लेना है।